बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो 2018 मॉडल ग्रैंडी गाड़ी पर है। गाड़ी के अंदर मसला ये है कि गाड़ी जो है जब 50 या 60 की स्पीड से ऊपर जाती है तो गाड़ी बहुत ज़्यादा शोर करती है, गूंज आती है गाड़ी में से। तो जब गाड़ी मोटरवे पर जाती है तो फिर शोर बहुत ज़्यादा हो जाता है। ठीक है जी, कस्टमर का कहना है कि यार फिर शोर बर्दाश्त नहीं होता। तो गाड़ी को चेक करते हैं कि गाड़ी के अंदर क्या मसला है, कौन सी चीज़ इसकी बदलना पड़ती है, क्या काम करना पड़ता है गाड़ी पर। तो वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल होगा। तो गाड़ी हमने खोलना शुरू कर दी है जनाब। गाड़ी ये है कि भाई पहले भी कहीं से डायग्नोज करवा के आए हैं कि इसका जो है वो हब के बेरिंग की आवाज़ है। राइट फ्रंट वाली इसकी हम हब खोल रहे हैं तो हमने भी चेक किया, हमें भी इसके ऊपर जो है वो शक था, बल्कि कन्फर्म है कि इसका जो है वो बेरिंग आवाज़ कर रहा है। तो इसकी हब खोलते हैं और खोल के जो है वो आपको चेक करवाते हैं कि जो हब का बेरिंग होता है, ख़राब बेरिंग, उसकी आवाज़ किस तरह की होती है। जिन दोस्तों को तो पता है ड्राइवर हजरात वो तो ठीक है, लेकिन जिन दोस्तों को नहीं पता, जो नॉर्मल लोग होते हैं, मतलब कि जिनको इन टेक्निकल चीज़ों का नहीं पता होता, तो ये वीडियो ख़ास तौर पर उनके लिए है, ताकि जब वो अपनी गाड़ी खुलवाएं तो उन्हें जो है वो पता चल सके कि हाँ यार ख़राब हब व्हील का जो बेरिंग है वो इस तरह का होता है, जो बेरिंग सही होता है उसकी आवाज़ ऐसी होती है। अच्छा, दूसरी एक बात यह है कि ये गाड़ी देखें 18 मॉडल है और 70-74 हज़ार चली है, लेकिन गली हुई इस तरीके से थी कि जैसे कोई 74 मॉडल गाड़ी हो। बहुत ज़्यादा जो है इस गाड़ी को जो है वो जंग है। इसकी वजह जो है वो मैं आगे जाके आपको बताता हूँ कि क्या वजह है। तो ये आवाज़ सुने इसकी बेरिंग की। ठीक है, ये आवाज़ आपको सुनाई दे रही है। ये ख़राब हब बेरिंग की आवाज़ जो है वो इस तरह की होती है। ठीक है जी, इस गाड़ी का व्हील हब बेरिंग ख़राब हो चुका हुआ है। अब इसकी जो है वो ख़राब होने की वजह यह है कि हमने गाड़ी जो है वो नोटिस की है कि ये कहीं जंप खड्डे में लगी नहीं हुई। बहुत ज़्यादा होता है ना कि अचानक से लग जाए, वो सीन इसके नीचे नहीं है। लेकिन एक तो आजकल बारिशों का मौसम है, बारिशें हैं, गाड़ियाँ अक्सर जो है वो गाड़ियाँ पानी वगैरह के अंदर से गुजरती हैं। हालाँकि इसके अंदर ये देखें स्टील की जो है वो बड़ी आला क्वालिटी की सील होती है, लेकिन इसके अंदर जो है वो पानी फिर भी कहीं ना कहीं से चला जाता है। जब गाड़ी ख़ास तौर पर डीप पानी के अंदर से गुजरती है ना, तो ऐसा जो है वो काम हो जाता है। और दूसरा ये देखें गाड़ी के अंदर ना जंग बहुत ज़्यादा है। तो भाई से हमने पूछा है कि यार गाड़ी बहुत ज़्यादा वॉश तो नहीं करवाते, तो उन्होंने कहा कि हाँ यार गाड़ी को जो है वो ख़ास तौर पर इसके जो व्हील्स हैं ना चारों, इनको बहुत ज़्यादा वॉश करते हैं। और जिस एरिए से यह गाड़ी आई है ना, उस एरिए का पानी बहुत ज़्यादा नमकीन है, नमकियात वाला है कि अगर मतलब कि इस इलाके के हमने मस्जिद के अंदर नमाज एक दफ़ा अदा करने का इत्तेफाक हुआ था, तो जो है वो पानी बहुत ज़्यादा जो है ना वो नमकियात वाला कि अगर आप कुल्ली करें तो कुल्ली नहीं बंदा कर सकता, मुंह के अंदर पानी नहीं डाला जाता, इतना नमकियात वाला है। तो इस वजह से भी जो है इस तरह का काम होता है कि बहुत ज़्यादा नमकीन पानी से जब गाड़ी वॉश की जाती है ना, तो तब भी इस तरह का काम होता है। ये देखें कितना ज़्यादा जंग इसका, ये वाला ये देखें आर्म जो है इसका चिमटा, इसके ऊपर भी कितना ज़्यादा मोटा जंग है। तो ये वाला जो इसका 30 का नट होता है एक्सल वाला, हमने ये भी जो है वो चेंज कर देना है, क्योंकि इसके एक्सल का नट जो है खुल नहीं रहा था, बड़ी मुश्किल से हमने खोला था। हमें लग रहा था कि शायद इसको जो है वो हीट दिलवानी पड़े। तो इसका जो है वो हब का बेरिंग भाई तब्दील करवा के ले आए हैं। बड़ा अच्छा बेरिंग खैर उन्होंने लगवाया है, मेड इन जापान। ये देखिए ऊपर लिखा हुआ है, कोयो का बेरिंग इन्होंने लगवाया है। कोयो अच्छा बेरिंग होता है। तो नए बेरिंग की भी ज़रा आवाज़ सुन लें। ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह किसी तरह की भी जो है वो बेरिंग के अंदर से आवाज़ नहीं है। तो गाड़ी को जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह जनाब पूरा मुकम्मल फ़िट करके गाड़ी को टेस्ट ड्राइव किया है। भाई जो है वो साथ बैठे हुए हैं, गाड़ी को ट्राई किया है, चला के देखा है, अल्हम्दुलिल्लाह किसी तरह की भी जो है वो गाड़ी के अंदर आवाज़ नहीं रही, और ना ही कोई गूंज है, और ना गाड़ी जो है वो भारी चलती है, क्योंकि जब बेरिंग ख़राब होता है तो गाड़ी भारी भी चलना शुरू कर देती है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।